अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। एक तो मैंने आपको ऑफर दी थी जाल टेस्ट पे। जाल टेस्ट आपको मैं रियल दिखाऊंगा कि ये आपको क्यों लेना चाहिए। उस इस सवाल का जवाब आज आपको आगे वीडियो में नजर आएगा। और दूसरा जो ट्रेनिंग के रिलेटेड दे, जो गरीब घर के बच्चे हैं उनके लिए, क्योंकि अभी जो मेरा बैच है सीधी बात है जो नॉर्मल घर के लड़के हैं उनके लिए है, जो इतनी ज्यादा फीस नहीं दे सकते। पूरा 1 लाख रुपए मैंने कम कर दिया, ठीक है, क्योंकि मेरा अगला बैच है ही ऐसा। बिजनेसमैन बीच में कोई आ भी गया उसके लिए फीस वही है, कम नहीं है। लेकिन जो आम घर के लड़के हैं उनके लिए फीस कम है। तो जाल टेस्ट के ऊपर भी पूरा 2,000 रियाल कम है, ठीक है, ये जहन में रखें। 2,000 रियाल पूरा कम है, कंपनी की तरफ से है, मेरी तरफ से नहीं है। और वो भी ये जो 15 दिन है इस दिसंबर महीने के, इसके अंदर ही है, इसके अलावा नहीं है। तो ये अभी मैं जरा कनेक्ट करूंगा मान पे, ठीक। अच्छा, ये जो मान ट्रक है इसको हम अभी स्कैन करते हैं। ये देखें, मान TG3 है और ये TG2 है। ये 2006 से आगे आगे जितने मॉडल हैं 2012-13 तक, तो ये उसके सारे सिस्टम है। अभी मैं इसका इंजन सिस्टम स्कैन करूंगा, ठीक है। वीडियो में आप देख रहे हैं कि मैं आपको बताऊंगा कि ये जाल टेस्ट क्यों ज़रूरी है, वजह क्या है। जाल टेस्ट के कुछ पहले आपको मैं फंक्शन दिखाऊंगा कि आप जो दूसरे टूल भी बंदे यूज़ कर रहे हैं और ये भी कर रहे हैं, इसका सबसे बड़ा तो ये फ़ायदा है कि ये एक ही ऐप है इसकी और सारे सॉफ्टवेयर बीच में होते हैं। अभी ये इतने सारे लैपटॉप पड़े हैं, अलग अलग अगर टूल आप लेते हैं तो उनके लिए फिर अलग अलग लैपटॉप भी लेने पड़ेंगे। लेकिन इसका फायदा ये है, अभी ये देखें, नंबर 1 फॉल कोड है, वेरी इजी टू फाइन है। आज आपके सवाल का जवाब मैं आपको दे रहा हूं कि ये जाल टेस्ट क्यों जरूरी है। अभी देखें, जो आम टूल है वो नहीं बताते, वो सिर्फ फॉल्ट बताते हैं। लेकिन ये फॉल्ट नहीं बताता, ये आगे इसका हल भी बताता है, ठीक है। और जो हल इससे आगे मतलब आपको समझ नहीं आ रहा वो हम बताएंगे। ये देख के ना जी, ये कह रहा है इफेक्ट, ठीक है। ये काफी सारी चीजों के साथ बताता है, जो जो मतलब पॉसिबल कासेस भी देता है। कंपोनेंट लोकेशन यानी एक फॉल्ट कोड आया है, उससे आगे क्या क्या मसले हो सकते हैं ये वो चीजें बताता है। ये देखें ना, अभी ऑयल प्रेशर सेंसर है, और भी काफी सारे सेंसर्स होते हैं ना, काफी सारे काम होते हैं, ये वो बताता है। अभी देखें, अभी इसने ऑयल प्रेशर सेंसर का बता दिया है। आप एक बात हो गई है कि ये आपको जो फॉल्ट देगा उसके साथ लोकेशन भी बताएगा, ठीक है। फिर इसकी एक और चीज जो है, अभी आप देखें, मेजरमेंट में हम जब जाते हैं तो इसकी जो मेजरमेंट है वो बड़ी मजे की है, वो बड़ी इजी है। ऐसा किसी टूल में और नहीं है। ये आप देख लेना, इधर आपकी स्पीड क्रैंक शाफ्ट एक्सेलरेशन पैडल की बता रहा है, फ्यूल प्रेशर कितने बार है वो बता रहा है, इंजेक्शन टाइमिंग बता रहा है, जो पंप के ऊपर सोलनॉइड वाल लगा हुआ है उसको भी बताता है, ठीक है, लो साइड प्रेशर, हर चीज इसमें बताता है और बड़े अच्छे तरीके से बताता है। और डायग्राम भी दे रहा है भाई, ये जो मान का बोझ का कॉमन रेल सिस्टम है वो कैसे है। ये आपका टैंक है, टैंक से फ्यूल जा रहा है, फिल्टर ये मतलब पंप है, आगे कॉमन रेल है, कॉमन रेल सेंसर है, और ये रिटर्न वाल है। बहुत ही अच्छे तरीके से ये हमें गाइड करता है, ठीक है। अभी एक और चीज है, यहाँ पे अगर आपके पास कोई कोड आया फॉर एग्जाम्पल, ठीक है, अभी आगे इसकी जरा मेजरमेंट और भी देखते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। इंशाल्लाह आपको इस वीडियो में मैं कंप्लीट समझाऊंगा। वीडियो थोड़ी लंबी होगी, वीडियो को कंप्लीट देखना भी है और आगे शेयर भी करना है। ये चीज आप देख रहे हैं, अगर किसी और टूल में ऐसी चीज आप मुझे दिखाएं ना तो मुझे भेजें, फिर भाई ये किसी और टूल में नहीं है। मैं क्यों रिकमेंड कर रहा हूँ भाई ये चीज लें, ये अच्छी चीज है। फॉल्ट एक तो गारंटी वाले देता है जो बताता है, दूसरा इसको यूज करना इजी है। जो सबसे मजे वाली चीज है, एक तो ये देखा है आपने, अभी एक और चीज मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ये डायग्राम भी साथ देता है और डायग्राम बहुत ही प्यारे तरीके से बताता है, जो समझ आने वाली हो। वैसी डायग्राम नहीं है कि जो बंदा पूरा दिन देखता रहे और वो समझ ही ना आए, ठीक है। ये देखें, अभी इसमें ये डायग्राम आ गई है, ठीक है। ये आप देख रहे हैं डायग्राम, सबसे पहले ये कंप्यूटर की पिंस बताता है। अच्छा, एक बात याद रखें, मैं भी आप जैसा था, मेरे पास भी कुछ नहीं था ना, मैं घर से भी इतना शेख था कि ये चीज़ें ले सकूं। मैंने अल्हम्दुलिल्लाह ये काम सीखा है, मेहनत की है और आगे ये सारी आइटमें ली हैं। अभी ये इसमें देखें,
एक चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें कंप्यूटर के 3 ग्रिप है ना, तो अभी उधर ज़रा दिखाते हैं मुर्तज़ा बंदे को। ये अभी आप देखें ये वाला कंप्यूटर है, सही है, इसकी भी 3 ही ग्रिप हैं। इसकी ये कौन सी वायर में क्या आ रहा है ये सारा बताता है, यानी कौन सी इसकी पॉजिटिव है, नेगेटिव है, कैन हाई कैन लो, ये सारी चीज़ें बताता है। इसी तरह ये जो दूसरे कंप्यूटर हैं उनका भी, ठीक है। अभी इसकी मैं डायग्राम आपको दिखाऊंगा ज़रा पेनों के ज़रिए। इस जिस वीडियो को जो भी भाई देख रहे हैं, आपसे रिक्वेस्ट है कि इसे ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर करना है, ताकि लोगों के पैसे भी बचे, टाइम भी बचे और वो चीज़ भी अच्छी लें, ठीक है। अभी ये देखें ना, ये कैन सिस्टम है, 21 और 22 पिन्स पे आ रहा है, जो FR से आ रहा है, ठीक है। ये आप देखें ये सेंसर है, इंजन स्पीड रेट सेंसर है, ठीक है। इसकी 2 वायरें हैं, ये जो एक की ग्रिप एक की आ रही हैं जी, ये 70 और 54 पे, यानी जो आपका फ्राई व्हील वाला सेंसर है ये आप देखें। और इसके अलावा जो इंजेक्टर वगैरह हैं, इसके 2 पेज हैं ADC के, यानी बहुत ही अच्छे तरीके से ये डायग्राम देता है, आप चेक कर लें। ये आपका जो सेंसर है, प्रेशर सेंसर ऑफ इंजेक्शन रेल, जो फ्यूल प्रेशर सेंसर है, ये आप देखें इसकी साथ डायग्राम भी बता रहा है, इसका कितना फ्यूल प्रेशर होगा वो भी बता रहा है, और इसकी कितनी वायरें हैं वो भी ये प्रॉपरली बताता है। ये 61, 80 और 43, ठीक है, ये इन पिनों पे प्रॉपरली बता रहा है। ये आप चेक कर लें, ये 5 वोल्ट है और ये सिग्नल है और ये नेगेटिव है, ठीक है। एक तो इसका ये चीज़ हो गई कि डायग्राम, आगे इसमें आगे ये काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। व्हीकल जो है ना, डेटा है, ट्रबल शूटिंग है बाय, ठीक है, काफ़ी सारी चीज़ें इसके अंदर हैं। ये भी आप देख लेना, ये जो है एग्जॉस्ट गैस है, ये एक आप देखें। एक और चीज़ इसमें ये कह रहा है लूज ऑफ इंजन पावर। मुझे तो ये चीज़ें ज़रूरत नहीं है देखने की, लेकिन जो नए बंदे हैं ना उन्हें ज़रूरत है। मुझे इसलिए नहीं ज़रूरत है कि मैंने रगड़े खाए हैं, 10-15 साल आगे प्रैक्टिकल किए हैं, यानी नीचे से ऊपर आए हूँ, डायरेक्ट इन चीज़ों पे नहीं आया। लेकिन जो बंदे ये देखे ना, चेक फॉल कोड है, चेक द फ्यूल लेवल सेंसर है, ये काफ़ी सारी चीज़ें बताता है, ठीक है। ये देखें ना, चेक द फ्यूल प्रेशर ऑन द लो प्रेशर पंप, ये सारी चीज़ें बता रहा है कि अगर गाड़ी का फ्यूल प्रेशर लो हो, पावर लो हो, तो यहाँ से हम डायरेक्टली जाएंगे डायग्नोस्टिक मेन्यू पे, फिर आगे देखें, वेरी इजी टू यूज है, ठीक है। ये आप देख लिया आपने इसका डेटा, ठीक है। अभी नेक्स्ट आगे जो चीज़ें आती हैं, ये सिस्टम चेक वगैरह, इंजेक्टर मतलब सिलेंडर कंप्रेशन है, इंजेक्टर कट आउट टेस्ट है, सिलेंडर कट आउट टेस्ट है, ये चीज़ें हो गई हैं, ठीक है। अभी हम जाते हैं इसका किसी और कंप्यूटर में। भाई वीडियो कितने टाइम की हो गई है? अच्छा, अभी हम इसका FR ज़रा कनेक्ट करते हैं। अभी एक चीज़ मैं आपको दिखाऊंगा कि बड़े मज़े की, जिस तरह ADC का था उसी तरह FR का भी आएगा सारा डेटा। ये देखें ना, फॉल कोड है, फॉल कोड, नेक्स्ट मेजरमेंट, एक्चुएट कंपोनेंट, पैरामीटर, कैलिब्रेशन, इसके अंदर काफ़ी सारे फंक्शन है। मतलब ये इसकी डायग्राम भी दे रहा है और साथ हेल्प भी करता है। जितने भी अभी इसमें कोड आते हैं ना, अभी देखें नई नई गाड़ियां आ रही हैं, आपने नॉर्मल टूल रखे हुए हैं, उनमें इतने ज्यादा सेंसर हैं, सिस्टम है, आपको कैसे पता चलेगा? अभी ये देखें, ये एक सेंसर है, ये इसने, ठीक है। अभी पुरानी गाड़ियों के तो आपने तुक्के लगाए हुए हैं ना, जो नई गाड़ियां उन पे आप क्या करेंगे? उन गाड़ियों पे आपके साथ हम जैसे बंदे भी नहीं होते एट ए टाइम, ठीक है। लेकिन ये टूल आपके पास, ये सेंसर का कोड दे रहा था, ये देखे साथ इसने उसका फोटो भी दे दिए। तो इसलिए जो नई गाड़ियां उन पे काम करने के लिए अच्छा डायग्नोस्टिक टूल आपके पास होना चाहिए। और ये चीज़ भी मेरे भाई समझें कि जो ओरिजिनल टूल हैं वो भी नई गाड़ियों पे सही काम ही नहीं कर रहे, ठीक है। और अगर वो ओरिजिनल आप लेते हैं तो 50-60 हज़ार रियाल के हैं, वाल्वो हो गए या दूसरे 40 हज़ार रियाल के, इस तरह ओरिजिनल ऑनलाइन, तो वो आम बंदा ले ही नहीं सकता। तो इसलिए बेहतर नहीं है आप जाल टेस्ट लें, सारी गाड़ियों का भी है, ठीक है। दूसरे जितने हैं वाल्वो, मर्सिडीज, ये वो सारे क्रैक वर्जन है, लेकिन ये सबसे अच्छा है जाल टेस्ट। इसके अंदर डायग्राम भी है, काफ़ी सारी गाड़ियों पे काम भी करता है। आपको ये अगर मुझसे लेना चाहते हैं, मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता किया करें, और इसके अंदर वो दूंगा इंशाल्लाह मैं आपको, जो जिसके हर साल पैसे नहीं देने पड़ते और क्लोज भी नहीं होता,
वीडियो अगर अच्छी लगी हो इसे ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करने। जाल टेस्ट ऑर्डर करने के लिए मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर लें। अल्लाह हाफिज़।